अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सुप्रीम कोर्ट ने मोदी गवर्नमेंट को थप्पड़ मारा है, ये कहते हुए कि पैसे की चिंता है, जनता की नहीं। अभी भी इतने बुरे हालात में भी लोगों से ईएमआई पर ब्याज उसूल करते जा रहे हैं, इंटरेस्ट उसूल करते जा रहे हैं। हालात तबाह है, नौकरियां चले गए, कारोबार ठप हो गए, लोगों का रोजगार नहीं है, महंगाई बढ़ गई, पूरा लॉकडाउन में तबाह हो गया हिंदुस्तानी। लेकिन मोदी गवर्नमेंट खून चूस रही है जनता का, टैक्सेस भी ले रही, ईएमआई पे ब्याज भी ले रही। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि गवर्नमेंट को पैसे की चिंता है लेकिन जनता की चिंता नहीं है। मोदी गवर्नमेंट का हक है, डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट के अंडर में ये इंटरेस्ट को वो वेव कर सकते, छोड़ सकते, लेकिन नहीं, सूद खाना है। देखो आप, ये बनिए ऐसे रहते आरएसएस बीजेपी के। मैं समझा रहा था पूरे हिंदुस्तानियों को, आरएसएस बीजेपी के बनिए ऐसे रहते, तुम जीते जियो मरते मरो, हमारा ब्याज घट करो बोलते, पहले इंटरेस्ट दो। देखो आप कैसे बदतरीन किस्म की इकोनॉमी चल रही मोदी गवर्नमेंट में, अमित शाह गवर्नमेंट में, बीजेपी आरएसएस गवर्नमेंट में। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और हाँ, साथ ही साथ बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि हमारी हर नई नोटिफिकेशन आपको पहुंचती रहे।